गरुड़ पुराण के अनुसार अगर किसी व्यक्ति ने अपने पूरे जीवन काल में अगर कोई दुष्कर्म या कोई पाप किए हो तो उसकी आत्मा नरक में चली जाती है। पर सवाल ये है कि असली में ये नरक है कहाँ पे। कुछ साल पहले वैज्ञानिकों द्वारा लंबी खुदाई के बाद उन्होंने जो अंदर आवाज़ रिकॉर्ड की वो सुनकर आपके भी होश उड़ सकते हैं। सुनिए। हमारे पुराणों में कहा गया है कि असली में नरक धरती पे ही मौजूद है। ये बात सच है? हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं।